बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैज़ुर रहमान और चैनल है ट्रैवल्स ऑफ खैबर। तो व्यूअर्स, आज हम व्यूअर्स की डिमांड पे लाट इलेक्ट्रॉनिक्स की वीडियो बना रहे हैं, जिसमें हम आपको माइक्रोवेव भी दिखाएंगे, एयर फ्रायर भी दिखाएंगे और भी बहुत से इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स आपको दिखाएंगे इस वीडियो में। तो व्हाट्सएप नंबर वीडियो में मौजूद है, अगर आपको चाहिए तो आप व्हाट्सएप के ज़रिए हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं और शॉप का विज़िट भी कर सकते हैं। ये है उस्मान एंड एहसान इलेक्ट्रॉनिक्स, शाह शॉपिंग सेंटर, कारखानो बाज़ार, न्यू बी ब्लॉक और शॉप नंबर 2324। तो व्यूअर्स, शॉप पे आकर भी आप ख़रीद सकते हैं और अगर ऑनलाइन चाहिए तो आप हमारे साथ व्हाट्सएप के ज़रिए रब्ता भी कर सकते हैं। हम आपको आज दिखाएंगे माइक्रोवेव और एयर फ्रायर, इसके अलावा और आइटम्स। तो इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो पे कमेंट ज़रूर दीजिए। और साथ हमारा दूसरा चैनल है पेशावर फूड लवर, उसको भी सब्सक्राइब कीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो आइए व्यूअर्स, अब ये वीडियो स्टार्ट करते हैं, आप हमारे साथ रहिए। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है सर? ठीक अच्छा भाई, आज व्यूअर्स को क्या दिखाना चाहते हैं आप? सर जी, मैं ये दिखाना चाहती हूँ बेकिंग ओवन है, सिर्फ बेकिंग। आजकल सर्दी है, आपको पता है, हर घर का ज़रूरत है और लोग कहते हैं हमारे लिए एक अच्छा बेकिंग ओवन लेकर आए हो, तो इसलिए मैंने बेहतरीन चीज़ें लेकर आए। ये जिपास कंपनी वाली है, दुबई वाली। इसमें कन्वेक्शन नहीं है, ये देखो अंदर से कैमरा घुमा दो, इसमें कन्वेक्शन का कोई चक्कर नहीं है। और ये जो है ना बेकिंग ओवन है और ये 3 जनरेशन की है, ठीक है। इसमें टाइमर, हाँ, ये जो है ना व्यूवर्स के लिए वेट डिलीवरी मिलेगा 10,000 रुपये की। 10,000 जी सर। ये 24 लीटर इसकी कैपेसिटी है। अच्छा, ये देख लें 24 लीटर। एक ये वाली है प्रोफेशनल जापानी, इसका थोड़ा डेमो भी मैं दूंगी, क्योंकि लोग कहते हैं ये प्रोफेशनल किस तरह प्रोफेशनल है, तो उसका मैं। अच्छा, आप अभी डेमो दिखा रहे हैं? डेमो आपको पता है मैं किस तरह डेमो दिखाने वाली हूँ, अभी थोड़ा डिटेल में दूंगी, फिर बाद में डेमो देंगे। ये है प्रोफेशनल ओवन, ठीक है। ये चंगदी कंपनी है, ओरिजिनल जापान की है। जापान का मैं 100 साल बाद भी जिम्मेदार हूँ। और ये जो कि इसमें टाइमर है, ये देखो, और इसमें ये एक टेम्परेचर है और एक दूसरा टेम्परेचर है। और ये डबल ग्लास है ऊपर और डबल ग्लास है, ये हीट से नहीं टूटता है। और टेम्परेचर का क्या मतलब है, मैं व्यूअर्स किए थे, ये सीधे को ऊपर ये रॉड वाली टेम्परेचर है, ऊपर नीचे ओपन और नीचे ये रॉड की टेम्परेचर है। ये देखो ऊपर और नीचे रॉड की टेम्परेचर है। और ये जो है ना ये दूसरा टेम्परेचर ये कन्वेक्शन की, ये देखो इसमें कन्वेक्शन है। आप व्यूअर्स को थोड़ा दिखा दो, देख लें व्यूअर्स, बिल्कुल साफ सुथरा नज़र आ रही है। ये नरम और जायकादार चीज़ बनाता है और बहुत ही वन है। और इसका एक डेमो इसलिए मैं आपको एक तो ये वाला डेमो हो गया, जितना मार दे वो नहीं टूटता है, ठीक है। एक ये वाला डेमो हो गया और दूसरा डेमो ये है ना, देखो मैं इसके ऊपर खड़ा हो जाता हूँ, ये अगर जिपास के ऊपर मैं खड़ा हो जाऊँगा ये चिपकेगा। अच्छा, अब ये आपने अच्छा किया, क्योंकि बाज़ लोग कहते हैं कि ये काटन पे बाज़ लोग खड़े होते हैं, तो वो कहते हैं कि इसके अंदर आपने कुछ रखा है साथ, तो इसीलिए ये मैं इसके ऊपर, आप देख लें व्यूअर्स, काटन के बगैर ये ऊपर खड़े हैं। और ये देखो अभी ये भी खड़ा हो जाते हैं, खड़ा हो जाते। अब देख लें, दो बंदे इस पे खड़े हैं, ये देख लें। हाँ, अच्छा, 2 बंदों का भी बहुत जबरदस्त है, बिल्कुल ना डेंट हुआ है ना। ये देखो अपना कंडीशन व्यूअर्स को देखा दो भाई, जबरदस्त चीज लेकर आए हैं। मैं इस तरह चीज नहीं दूंगी व्यूअर्स को। हाँ, ये 32 लीटर की इसकी साइज है, 32 लीटर इसकी साइज है, ठीक है। 32 लीटर इसकी साइज़ है और प्रोफेशनल जापान की ओवन है, कन्वेक्शन 4 जनरेशन की है, ठीक है। ये व्यूअर्स के लिए मिलेगा, ये इसमें एक ही कलर है और कलर नहीं है। अच्छा, सिर्फ एक कलर है। अच्छा, और ये व्यूअर्स के लिए विड अभी महंगा हुआ है, ठीक है। ये विद डिलीवरी फाइनल मिलेगा 14,500 रुपये। 14,500 डिलीवरी के साथ। ये ज़रा बताएं कि ये यूज में आया है या ब्रांड न्यू है, डब्बा है, नहीं है? ये ब्रांड न्यू और 0 मीटर की है। अच्छा, बिल्कुल इसका इस तरह डब्बा है, इस तरह पैकिंग है। अच्छा। अगर आप देखोगे तो आप हैरान हो जाओगे। मैं इसीलिए पूछ रहा हूँ कि बाज़ ये जहेज भी लोग बहुत अच्छा है। एक ये वाला ओवन है सर, अच्छा,
उसका प्राइस 14,500 की है। 14,500। ये वाली है, ये फुल डिजिटल है, स्क्रीन लगा हुआ। ये मेरे ख्याल में 2 पीस है, नहीं ज्यादा। अच्छा, सिर्फ 2 पीस है। ये भी बहुत जबरदस्त है और इसमें भी कन्वेक्शन है। ये थोड़ा बड़ा साइज है। अच्छा। ये 38 लीटर की है जी सर। और ये भी सेम मजबूत चीज है। ठीक है। ये मिलेगा विद डिलीवरी 15,000 रुपए की। 15,000। इसके बाद एक ये वाला है इंजुलिनिया ओवन, मगर ये सादा, इसमें हमने सामान रखा हुआ है। हम ब्रांड न्यू देंगे व्यूअर्स की, इसमें कन्वेक्शन नहीं है। ठीक है। ये देखो, ये विदाउट कन्वेक्शन है और ये भी अच्छा चीज है, बेहतरीन चीज है। आप देख लें इसका व्यूअर्स, इसका डिजाइन बहुत अच्छा है। हाँ, और ये 55 लीटर इसकी साइज है। और ये 1800 वाट की है। 1800 वाट जी सर। ये व्यूअर्स के लिए मिलेगा सर जी सिर्फ और सिर्फ 15,000 की। 15,000 की। मगर ये जो है ना, वो ये बेकिंग ओवन नहीं है, टोस्टर ओवन है। मैं साफ अल्फाजों में व्यूअर्स को दिखा दूं, लेना है कन्वेक्शन वाला ले लो, थोड़ा 1000-2000 ज्यादा ले लो। ठीक है, वो व्यूअर्स के माइंड पे, उसकी चॉइस पे डिपेंड करता है कि उनको कौन सा चाहिए। तो ये आप देख रहे हैं कि विदाउट कन्वेक्शन है ना। एक ये वाली ओवन है, ये तो सबसे बेहतरीन ओवन है। ये मैंने पहले बार आवा अच्छा। और ये देखो, इसमें कन्वेक्शन है, देखो ये कन्वेक्शन वाला है। ठीक है, ठीक है। देखो बहुत बड़ा इसका ट्रे, देखो इसमें 3 मुर्गी आती है सर। अच्छा, 3 मुर्गे एक टाइम पे आती है। अच्छा, बहुत बेहतरीन चीज है। जिम्बो साइज है, इसे बड़ा। किस कंपनी का है? ये इंजुलिन कंपनी नहीं, सारी कंट्री का। ये सर जी चाइना में बना हुआ है, मगर बना हुआ है इंग्लैंड के लिए। इंग्लैंड के लिए, ठीक है। ये प्रोफेशनल ओवन, ये 4 जनरेशन की है। 4 जनरेशन, डबल टेम्परेचर, 4 जनरेशन, और बेहतरीन चीजें भी, इसका भी मैं गारंटी देता हूँ। अच्छा, चीज ओरिजिनल होगा। ओरिजिनल। प्राइस बताएं। ये प्राइस विद डिलीवरी आप व्यूअर्स के लिए मिलेगा 17,500 रुपए की। 17,500। इस रेट पे कोई भी नहीं देगा। बिल्कुल बिल्कुल, मैं गारंटी। फिर मेरे पास माइक्रोवेव आते हैं, मगर ये सेकेंड हैंड आते हैं। यूज है पैनासोनिक कपने वाला और ब्रांड कपने वाला, सारे यूज में आती है। अगर यूज में भी चाहिए तो मिल जाएगा। अच्छा, ये कंडीशन बिल्कुल साफ है। भाई ये जरा दिखाते हैं। इसमें मुख्तलिफ पड़ा हुआ है, जिस नहीं है चाहिए वाला, मुख्तलिफ कंट्री और मुख्तलिफ मॉडल, एक जैसा नहीं होगा। बिल्कुल, वो तो यूज में तो 1, 2, 3 पीस आते हैं ना, इस तरह तो नहीं होता कि। ठीक है, प्राइस बताएं। ये इसका प्राइस 11,000 की है और ये ऊपर वाला 9,000 रुपए की है। 9,000। और इसके बाद एक वो वाला माइक्रोवेव है, वो देखो, अगर आप कैमरा में आप थोड़ा दिखा दोगे तो। एक मिनट व्यूअर जरा, ये वाली, ये 20 लीटर की है और ब्रांड न्यू है। हाँ बिल्कुल, ब्रांड न्यू 20 लीटर और बेहतरीन चीज। अच्छा, इसका वो ये डोर जो है वो ग्लास का है। ग्लास का, ये नहीं टूटता है जितना। बिल्कुल बिल्कुल। ये व्यूअर्स के लिए विद डिलीवरी 13,500 का मिलेगा। 13,500। ये हैंड मिक्सर आया हुआ है क्लाइमेक्स का, ठीक है, बेहतरीन चीज है। ये 4-in-1 की है। 4-in-1। ये व्यूअर्स के लिए मिलेगा 6,500 का विद डिलीवरी। ये आइको का जूसर है, जो बहुत मशहूर है, आजकल चल रहा है। आप थोड़ा अंदर आ जाओ तो व्यूअर्स मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो व्यूअर्स, ये वाला है सर। ये जो है ना, आइको कंपनी है, यूके के लिए बना हुआ है, बहुत बेहतरीन चीज़ है। और स्टील की है, 800 वाट की है, कॉपर वाइंडिंग में। और ये ब्रांड न्यू व्यूअर्स के लिए मिलेगा सर सिर्फ और सिर्फ ये 9,500 रुपीज़, 9,500 रुपये की। ठीक है। इसके बाद एक ये छोटा है, ये स्पेन के लिए बना हुआ है। ये 500 वाट की है, स्टील की है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, ओरिजिनल स्पेन के लिए बना हुआ इम्पोर्टेड चीज़ है। ये व्यूअर्स के लिए हम लगाएंगे। ये इसका मॉडल भी में आप देख सकते हो, सारा कुछ। ये व्यू डिलीवरी 8,000 रुपये का मिलेगा। ठीक है। ये वाला 4-in-1 हैंड ब्लेंडर है, 800 वाट की है, बेहतरीन चीज़ है। ये व्यूअर्स के लिए मिलेगा सिर्फ और सिर्फ ये 4,500 रुपये की। ठीक है। इसके बाद सर जी मैं आपको चम्मच दिखाऊंगा, जो आजकल जहेज़ में लोग दे रहा है, वो बहुत बेहतरीन चम्मच है। और एक इस्त्री भी मैं दिखा दूंगा, जो वजनी वाला इस्त्री है। लोग ये देखो सर, ये चम्मच का सीट है। ठीक है। ये 8 बंदों का सीट है और ये सारे गोल्ड से बना हुए है। अच्छा, ये बिल्कुल गोल्डन से इसका ये है सारे चम्मच। ये देखो, इसका पूरा डिटेल दिया हुआ है। एक मिनट ये ज़रा दिखाते हैं। 8 पीस ये वाली है और 8 ये स्पून है और ये टेबल पो। एक मिनट ये ज़रा थोड़ा सा दिखाते हैं, ताकि अगर व्यूअर्स इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें और डिटेल लेना चाहें तो वो ले सके। ठीक है। ये पीसेज है इसमें। अब ये ज़रा इस तरह करें, ये ज़रा खोल के दिखाएं। अच्छा, ये देखो, ये बड़ा चम्मच है। हाँ बिल्कुल। ये सबसे एक मिनट, इसकी मैं ज़रा वेट देखनी। वेट देखो, बहुत बेहतरीन है।
वाकई और ये जर्मनी के लिए बना हुआ है, इम्पोर्टेड चीज़ है। अच्छा, हाँ, और इसकी प्राइस विद डिलीवरी 6,000 रुपये का मिलेगा। 6,000 विद डिलीवरी। ठीक है, विद डिलीवरी 6,000। पीसेस आपने वैसे वो तो व्यूअर्स देख ही लेंगे, लेकिन कितने पीसेस है इसमें? इसमें टोटल 36 पीस है। 36 पीसेस ठीक है। है जी। इसके बाद एक मैं ये वाला चीज़ दिखाऊंगा। ओह, ये तो बहुत बड़ा है, और ये बहुत, अगर आप कहते हैं मुझे लिए खोल दो, चलो आपके लिए खोल देंगे, आपके व्यूवर्स के लिए, क्योंकि बहुत शौक की चीज़ है, कटलरी सेट, कटलरी चीज़ है। और ये जो है ना लोग शौक से ले रहा है। वजह क्या है सर? वजह ये है ना सर, जबरदस्त पैकिंग। ओहो, इतना ज़बरदस्त पैकिंग है, मैं आपको क्या बताऊं। ये बहुत यूनिक चीज़ है। ये इस तरह खोलता है, इसका सिर्फ चम्मच का डिज़ाइन देखो भी, और ये पूरा गोल्ड से बना हुआ है। ये लॉट में आया हुआ है सर। ये नीचे में बॉक्स है। अच्छा, ये 2 पोर्शन में है ना? 2 पोर्शन में है सर। ये कंप्लीट 84 पीस सेट है सर। और ये जो है ना, ये 12 बंदों के लिए है। ये 12 बंदों जी सर। ठीक है, एक मिनट ज़रा इस तरह। और इसका ये डब्बा है सर। अच्छा, ये डब्बा है इसका, ये ज़रा मुझे इस तरह कर दें ताकि व्यूअर्स को ये भी दिखा सकूँ। अच्छा, प्राइस इसकी विद डिलीवरी बताएं। ये प्राइस विद डिलीवरी, ये तो मार्केट में कम से कम लोग के बेचते हैं 15 साढ़े 15, मगर मैं व्यूअर्स के लगाऊंगा सिर्फ और सिर्फ ये 12,500 रुपये विद डिलीवरी मिलेगा। 12,500 विद डिलीवरी मिलेगा जी। मुनासिब कीमत है, मुनासिब, बहुत मुनासिब है। से तो बहुत मुनासिब है, क्योंकि मार्केट का मुझे इल्म है, आप विजिट करते हो तो आपको खुद वाकई मेरा 12,500 विद डिलीवरी। मैं सर जी आपके व्यूअर्स के साथ ज्यादती वगैरह नहीं करूँगी, वो खुश हो जाएगा। अपने व्यूअर से यही कहता हूँ कि आपके लिए मैं डिस्काउंट लेता हूँ इंशाल्लाह। स्पेशल आप ही बताएं कि मैं डिस्काउंट का कहता हूँ कि नहीं कहता। इंशाल्लाह लोग कमेंट में भी कहें भी, कभी वो भी बताएगा कि वाकई एहसान भाई किस तरह बंदा है, वो किस तरह चीज़ें हमको भेजा है। अल्हम्दुलिल्लाह किसी ने कंप्लेन नहीं किया हुआ है। और ये जो है ना एयर फ्रायर आया हुआ है, ये 8 लीटर की है, 1800 वाट की है, और फुल डिजिटल है। अच्छा, कंप्लीट डिजिटल है। यकीन से इतना ज़्यादा मैंने बेचा है ना, यकीन से वो लोग मुझे दवा कर रहा है बस, और कुछ नहीं। ये बहुत, ये ले लो, ये लिमिटेड स्टॉक है। ये वो जो है ना, वो बख्तवर बंदा होगा जो ये लेगा, मतलब खुशकिस्मत होगा। खुशकिस्मत किस्मत वाला बंदा होगा कि वो ये आपने पास दे किचन में। हाँ। अच्छा, ये बताएं किस कंट्री के लिए ये बना हुआ है? सर जी ये सऊदी अरब के लिए बना हुआ है। सऊदी अरब और मेड इन चाइना है, मगर बंदा है सऊदी अरब। वो ये फुल डिजिटल है। ठीक है, आप जो है ना क्लिक कर दो, जो चीज़ पका रहे हैं टेम्परेचर और टाइमिंग खुद लेगा। ठीक है। हाँ, और प्राइस इसकी बताएं। इसका प्राइस व्यूअर्स के लिए मिलेगा 19,500 रुपये की विद डिलीवरी। ओरिजिनल चीज़ सर, ओरिजिनल लोकल नहीं है कि नोट के आयर ने लोग कहते हैं हमारे लिए एक अच्छा इस्त्री लेकर आयो, तो मैंने उसके लिए बेहतरीन चीज़ आया हुआ है। ब्रांड न्यू पेन पैक जहेज़ के लिए भी अच्छा है। और ये नॉन स्टिक है, कपड़े के ऊपर आधा घंटा रख दो, कपड़ा वगैरह नहीं जलाएगा, न चिपकेगा। बिल्कुल, एक मिनट, ये इसमें हाँ, ये हमारा ये देखो, इसका ये लिखा हुआ है, कुछ लिखा हुआ है कैनवुड, और इसके अलावा और मुझे तो फिलहाल नज़र नहीं आ रहा क्योंकि लाइट है इसके ऊपर। ठीक है, ये जो है ना यूके के लिए मेरे ख्याल में बना हुआ है। इस तरह लिखा हुआ है यूके नज़र आ रहा है। और हमको अभी इल्म नहीं है। और 1100 वाट की है। और इसके फिनिशिंग देखो, ये ज़रा दिखाएं इस तरह। ठीक है, इसका बंद चाइना में, मगर उसके लिए बनता है ना, इसका नया शेप है। अच्छा, और बहुत बेहतरीन है, मैंने बहुत ज़्यादा बेचा है अल्हम्दुलिल्लाह। ब्रांड न्यू मिलेगा, ब्रांड न्यू आपने खोल के दिखाया। ये इसका पैकिंग है, व्यूअर्स देख लें। अच्छा एहसान भाई, रेट बताएं विद डिलीवरी प्राइस। विद डिलीवरी 3,000 रुपये का मिलेगा। जी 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 मिलेगा। ये ह्यूमिडिफायर आया हुआ है। ह्यूमिडिफायर आजकल सीज़न है, आपको तो पता है। हाँ, इसका सीज़न है, और इसमें लोग पानी डालता है और फिर कमरा में खुशबू भी करता है। और इसमें 2 कलर है, एक वाइट कलर है, एक ये कलर मिलेगा। ठीक है ना। और भी देखता है, इसमें वाइट भी है। हाँ, चलो व्यूअर्स के लिए मैं खोलूँगा ताकि वो तसल्ली के साथ देख ले। हाँ, बहुत बेहतरीन चीज़ है। हमारे पास तो चीज़ें बहुत ज़्यादा है, अगर 1 महीने में भी यह ख़त्म नहीं होगा। हम तो ये देखो, इसमें तो देते हैं। ये पानी इसमें डाल दो, इसमें पानी डाल दो और खुशबू डाल दो। ये इसका इतना तेज़ है ना, ये वो क्या होती है बड़ास, वो 1 सेकंड में अच्छा शुरू हो जाएगा।
हाँ ये देखो केटल के जैसा है, ये बेस है इसकी और ये रख दो। ये सैमसंग कंपनी है एन मोटर, ये कोरिया के लिए बना हुआ है, इम्पोर्टेड चीज़ है सर। और इसके प्राइस की बात हुई, ये व्यूवर्स के लिए मिलेगा सिर्फ और सिर्फ सर जी ये 4000 रुपये विद डिलीवरी मिलेगा फाइनल। 4000। इसमें एक बड़ा वाला भी है, वो उधर पड़ा हुआ है। हाँ वो बिल्कुल तो एक बंदा लाएगा, ये मेरा भाई जो है ना, ये वो जाओ डॉट से लावा जी। ये ह्यूमिडिफायर है सर। ये बॉल वाली, ये रिमोट कंट्रोल है, इसका स्पीड कम ज़्यादा भी हो सकता है, टाइमर भी में इसमें, और फुल कंप्लीट डिजिटल है। अच्छा, और प्राइस और ये स्वीडन के लिए बना हुआ है, इसका बारकोड है, ये बारकोड स्वीडन का है। स्वीडन की है सर, गारंटी। इसका प्राइस व्यूवर्स के लिए मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 6000 रुपये विद डिलीवरी। 6000 विद डिलीवरी। ये एयर फ्रायर में छोटा साइज आया हुआ है, 5.5 लीटर है, और इस तरह खोलता है, और ये मैनुअल है, डिजिटल नहीं है। अच्छा, और ये है कोरिया की सर, ठीक है, बेहतरीन चीज़ है, बेहतरीन क्वालिटी है, और क्वालिटी में बिल्कुल कम्प्रोमाइज़ नहीं है। इसका ये बैक साइड है, 220 वोल्ट की है तकरीबन, ये 1600 वाट, 1350 पावर है इसकी, सॉरी ये पावर है क्या? ये वाट है, वाट है सर। हाँ, इसका प्राइस ये 5.5 लीटर है। ये व्यूअर्स के लिए मिलेगा विद डिलीवरी 13000 रुपये की। 13000 विद डिलीवरी जी सर। और इसके बाद ये वेट मशीन आया हुआ है, क्योंकि हर बंदे और हर घर का ज़रूरत है। ये देखो लग गया, ठीक है ना। और इसमें ख़ास बात क्या है आपको पता है फिज़ुररहमान भाई? ये तकरीबन 3 किलो है इसकी। बिल्कुल 2.37 kg, ठीक है, तकरीबन 3 किलो इस तरह है। ये किलो के हिसाब से भी चीज़ें बताता है, वेट भी बताते हैं और किलो के हिसाब से भी चीज़ मतलब एडजस्टेबल है, पाउंड में भी दिखाएगा। और इसमें आम सील लगते हैं, रिचार्जेबल नहीं है, सील है, आम 2 सील लगते हैं। अच्छा, सील से चलने वाला है, ठीक है। प्राइस क्या? प्राइस व्यूअर्स के लिए मिलेगा विद डिलीवरी 2800 रुपये की। 2800 रुपये। और कितना वजन ये बर्दाश्त कर? 180 kg तक वजन बर्दाश्त करे। इसके बाद सर जी ये बोश चॉपर आया हुआ है, ये सामने जो, हाँ बिल्कुल बोश चॉपर है ये जो है ना, ये 4 लीटर इसकी साइज़ है और 3 बटन है, और बेहतरीन चीज़ है। ये व्यूवर्स के लिए मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 5000 रुपये विद डिलीवरी। 5000 विद डिलीवरी। ये हैंड ब्लेंडर से लोग शिकायत करते हैं, मैंने उसके लिए बेहतरीन चीज़ लेकर आया है। इसका साइज़ आप देख लो, जो और मार्केट में आते हैं ना उसके निस्बत आप देख लो, ये देखो साइज़, आप खुद कंपैरिजन करो। हाँ बिल्कुल। वैसे मेरे पास 1800 का बिल पड़ा हुआ है, मगर ये चीज़ प्रोफेशनल हेवी ड्यूटी स्पेन के लिए बना हुआ है। बिल्कुल देखने में भी पता चल जाता है कि ये चीज़ कैसा है ना। और इसके प्राइस की बात हुई, ये व्यूअर्स के लिए मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 4500 रुपये विद डिलीवरी। 4500 विद डिलीवरी। और इसमें मसाले वाला ग्राइंडर भी मेरे पास आया हुआ है, क्योंकि वो दिखाने के, ये सुखाने हैंड ब्लेंडर है, 700 वाट की है, स्टेनलेस स्टील बॉडी है, डबल स्पीड है, टर्बो सिस्टम भी में, बेहतरीन चीज़ है, बेहतरीन क्वालिटी है। ये मिलेगा विद डिलीवरी 3300 रुपये की। ये देखो सर जी, मैंने पत्थर डाल दिया और अभी हमने इसको चेक करते हैं अभी क्या बनाते हैं। ये तकरीबन 10 सेकंड के अंदर अंदर क्या बनाए, आप देखो। हो इस तरह बना दिया ना, ये पाउडर, बारीक सा पाउडर बना दिया, आप खुद देख लो। इसमें कंक्रीट पत्थर हमने डाल दिया। बिल्कुल वाकई। अच्छा एहसान भाई, इसमें मेरे ख्याल से साइज भी हैं, 100 ग्राम, 150 ग्राम। ये 100 ग्राम से लेकर 2000 ग्राम तक है हमारे पास। अच्छा, जरा प्राइसेस बताएं। प्राइसेस सर जी और पड़ा हुआ है, बहुत ज्यादा है, उधर डब्बे पे पड़ा हुआ है। 100 ग्राम विद डिलीवरी, 100 ग्राम विद डिलीवरी मिलेगा सर जी 5500 रुपये की। ठीक है, विद डिलीवरी। ठीक है। 150 ग्राम मिलेगा 6000 रुपये विद डिलीवरी। ठीक है। और 200 ग्राम मिलेगा 8000 रुपये विद डिलीवरी। ठीक है। 300 ग्राम मिलेगा 9000 रुपये विद डिलीवरी। वो पड़े हैं जी वो। अच्छा। और 400 ग्राम मिलेगा 10,000 रुपये की। अच्छा। और बाकी जो किसको चाहिए तो हमारे पास व्हाट्सएप पे रब्ता करें। 2000 ग्राम तक आपके पास अवेलेबल है। बिल्कुल इस तरह की चीज़ें हैं। ये ज़रा व्यूअर्स को दिखाते हैं। ये 200 ग्राम का है और ये हुक्स के साथ है। ये हुक के साथ है, ये आप देख लें, इसके साथ हुक लगे हुए हैं। इसमें बगैर हुक की भी 200 आ जाते हैं। नहीं बगैर हुक की नहीं आती है। अच्छा। 200 और 300 ये हो 50 मेरे ख्याल से बगैर हुक की है। बगैर वो चूड़ी वाली है। और ये अंदर से देख लें इस तरह ब्लेड इसके। और इसमें 800 ग्राम वाला भी मैं आपको दिखा दूंगा, क्योंकि 800 ग्राम का। और भी ये भी सैंपल रखा हुआ है तो इसलिए हम दिखा सकते हैं। बिल्कुल। ये देखो, ये इस तरह 1000 और 1500 2000 इस तरह टाइप में आती है। इस टाइप में। हाँ बिल्कुल। ये देखो कमर्शियल, ये जो है ना, ये देखो इसमें फिल्टर भी है अपना और बेहतरीन चीज़ है। इसका प्राइस व्यूअर्स के लिए मिलेगा 15500 रुपये की।
विद डिलीवरी, ये बगैर डिलीवरी ये की, बगैर डिलीवरी फिर 16,500 का मिलेगा, 16,500 विद डिलीवरी मिलेगा। मिलेगा सर। ठीक है जी। हाँ जी, ठीक बोल रहे अच्छा व्यूअर्स, आपको अगर ग्राइंडर चाहिए तो साइज़ हमें बताएं, इंशाल्लाह व्हाट्सएप के ज़रिए पूरा डिटेल हम आपको देंगे। ये सर जी किचन सीट लोग कहते हैं हमारे लिए किचन सीट लाओ, तो मैंने उसके लिए किचन सीट लेकर आया है, बेहतरीन किचन सीट ओरिजिनल जर्मनी वाला। आजकल तो सारे मार्केट में पाकिस्तानी लोग बेचते हैं, मगर मैं अपने व्यूअर्स के लिए इस तरह की यूनिक के नाम से है, ओरिजिनल जर्मनी की है। इसमें कलर बीम है, पिंक कलर बीम है, और ये थोड़ा मैं आपको दिखा दूंगा एक सैंपल, इसके साथ चम्मच, इसका चम्मच का है, इसका क्वालिटी देखो, ये बिल्कुल वाकई, और इसके ऊपर भी जर्मनी लिखा हुआ है। हाँ ओरिजिनल, बिल्कुल। ये देखो, ये अंदर से मार्बलेक्स है सर। अच्छा, ये मार्बलेक्स वाले हैं। और ये देखो इंडक्शन चूल्हा पे भी काम करता है, अच्छा, आग के ऊपर भी काम करता है, और ये मेड इन जर्मनी, पक्का जर्मनी। अच्छा, और ये लाइट वेट है, लाइट वेट है, जो ओरिजिनल आती है वो लाइट वेट। कितने पीसेज है? ये तकरीबन 16 पीस का मुस्तमल ये सेट है। अच्छा, इसमें फ्राई पैन वगैरह है? नहीं, इसमें प्रेपेन जो ओरिजिनल आती है उसमें प्रेपेन वगैरह नहीं आती है। अच्छा, ओरिजिनल में नहीं आती है सर। अच्छा, हाँ, इसमें वैसे ये होगी, ये पार्ट होगी, इसके अलावा और कौन कौन सी चीजें हैं इसमें? इसमें कढ़ाई है 3, ये देखो ये चीजें हैं। अच्छा, ये चीजें हैं इसमें, कढ़ाई वगैरह और सस्पेन और ये चीजें हैं। अच्छा, 16 पीस की है सर, 16 पीस की है, चम्मच के साथ। और प्राइस इसकी क्या है? प्राइस व्यूवर्स के लिए मिलेगा सिर्फ और सिर्फ सर जी ये वाला, ये आजकल महंगा हुआ है थोड़ा, तो इसलिए मुनासिब रेट होगा, मार्केट से बहुत मुनासिब होगा, 17,000 रुपये विद डिलीवरी। जी सर, ये स्टील का पतीले आया हुआ है, बस आखिरी चीज़ मैं दिखाने चाहता हूँ, स्टील पतीले दिखा दे, क्योंकि इसका और ये शार्ट भी अक्सर शार्ट भी होती है, फिर महंगा होती है। ये छोटा साइज है, इसमें बड़ा साइज भी पड़ा हुआ है। अच्छा, ये देखो, ये जरा नजदीक से दिखाएं। ये इसका सबसे छोटा साइज है। अच्छा, ये तकरीबन कितना लीटर की है सर जी? ये लीटर है, इसके अंदर लीटर लिखा हुआ है। हाँ, ये 2.5 लीटर की है। अच्छा, सबसे छोटा, सबसे छोटा हाँ, और इसका 2.5 का है। ये इंडक्शन चूल्हा हर चीज पे काम करता है, इसका बिस बहुत मजबूत है, जर्मनी का है। ठीक है। और ये देखो ये अनब्रेकेबल, जी अनब्रेकेबल, बेहतरीन चीज। ये व्यूअर्स के लिए मिलेगा सिर्फ और सिर्फ ये मुकम्मल कंप्लीट सीट, ये छोटा वाला 14,000 रुपये, और बड़े वाला 17,000 रुपये विद डिलीवरी सर। ये 14,000। ये जरा एहसान भाई दिखाएं इस तरह, ये जरा उठाएं वहाँ से, अच्छा, पूरा सेट जरा उठाएं, ये जरा सामने रख दे ताकि व्यूअर्स को क्लियर पता चल सके, क्योंकि अच्छा व्यूअर्स ये देख लें, ये 4 पतीलों का सेट है ना, तो मैं ज़रा, अच्छा, एक सबसे बड़ा वाला ये है, उससे छोटा ये है, उससे छोटा ये है, और सबसे छोटा ये है। ठीक है जी। अच्छा व्यूअर्स, तो ये थी हमारी आज की वीडियो जो हमने आपको लॉट इलेक्ट्रॉनिक्स पे फराहम किए। तो इख्तिताम इस पैगाम के साथ कि वालिदैन का एहतराम करे और वालिदैन की खिदमत करे, इसमें दुनिया और आखिरत की भलाई है। और इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको और मुझे दुनिया और आखिरत की कामयाबी अता फरमाएँ। इन अल्फाज के साथ आपसे इजाज़त चाहते हैं, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।